एक फैक्ट ऐसा भी, आप इन दोनों लोगों को बाइक के ऊपर देख सकते हैं और ये लड़का काफी तेजी से इस बाइक को चला रहा है और इनका स्किन हवा में कपड़े जैसा उड़ रहा है। क्या ऐसा सच में मुमकिन है, हमारा कपड़े जैसा स्किन हवा में उड़ सकता है? तो मैं आपको बता दूं, अगर कोई भी सुपर बाइक 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भी चलता है तो आपका चेहरा या स्किन बिल्कुल भी नहीं उड़ने वाला है। और आज के जमाने में ये सब मुमकिन है कि एडिटिंग से आप लोग कुछ भी कर सकते हैं और ये बिल्कुल भी रियल नहीं है, ये सिर्फ एक CGI और VFX का कमाल है जो काफी ज्यादा तेजी से वायरल होने लगते हैं ऐसे वीडियोस। लेकिन इन मोहतरमा का तो पूरा मेकअप ही बिगड़ गया।